बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह ये बकरा चेक करें, ये ओरिजिनल अम्बरसरी बीतल है, ब्रीडर क्वालिटी में। इसकी उम्र तकरीबन 4 से 6 माह के दरमियान है। माशाल्लाह खाता पीता सेहतमंद, कोई नुक्स या बीमारी नहीं है। इसमें हर वो खुसूसियत मौजूद है जो एक अच्छे ब्रीडर में होनी चाहिए। ये प्योर ब्लड का बकरा है, ऊंचे माथे वाला, फुल डी शेप नकोड़ा। माशाल्लाह आप इसकी आंखें देखें, बहुत ही प्यारी, फुल वाइट, कान रेशम की तरह मुलायम, लंबे चौड़े बादामी सींग हैं, पीछे को मुड़े हुए। माशाल्लाह आप इसकी झालर चेक करें, सीने तक अभी से इसकी झालर बड़े बकरों जैसी है, सीधी लंबी मोटी और मजबूत टांगें हैं इसकी। ये डबल हड्डी वाला बकरा है। इसका वज़न अगर 5 मन हो जाए तब भी इसकी टांगें इसका वज़न उठा सकती हैं। माशाल्लाह आप इसकी स्किन देखें, चमकदार स्किन है इसकी। ये देखें स्किन में कितनी गुंजाइश है, ये कितनी नरम और ढीली ढाली स्किन वाला बच्चा है। खाने में बहुत ही अच्छा है, पेट भर के खाता है और हमेशा ढीली स्किन वाले बकरे ही वज़न बढ़ाते हैं। चौड़ा सीना, लंबाई चेक करें, जोड़, पेट, पिछली टांगें, माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ है। कोई नुक्स, बीमारी या किसी किस्म का फॉल्ट नहीं है। ये बकरे काबिल फ़रोख्त हैं, सिर्फ आप लोगों का शो करवाने के लिए ये वीडियो बनाई गई है। हम बकरों को किसी भी किस्म का केमिकल या कंपनी मेड फीड का इस्तेमाल नहीं करवाते। सिर्फ दरख्तों के पत्ते, घास और हमारी अपनी चरागाह में उगाए गए मुख्तलिफ़ किस्म के चाराजात जानवरों को खिलाए जाते हैं जो 100% ऑर्गेनिक होते हैं, जिसकी वजह से हमारे बकरों का गोश्त इंतहाई लजीज, तवानाई से भरपूर और बीमारियों से पाक होता है। हम कसाई के रेट्स पर बकरे फ़रोख्त करते हैं। सिर्फ ब्रीडर बकरों के रेट निस्बतन थोड़े से ज़्यादा हैं। हम सिर्फ अपने फार्म के बकरे सेल करते हैं। हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, एक यही हेल्प है जो आप हमारी कर सकते हैं ताकि हम अच्छे से अच्छे और नायाब बकरों का शौक़ आपको करवाएं। घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले।